देश की राजधानी दिल्ली में कुछ ऐसा हालात होगा कभी किसी ने सोचा नहीं था। तो हम लोग सुबह सुबह सो रहे थे, 5:36 पे बहुत तेज भूकंप आया। तो हम लोग अपना बोरिया बिस्तर छोड़कर गली में निकल गए। तो हम लोगों को पता चला कि भाई हम ही लोग नहीं निकले हैं, पूरे गली के मेंबर ही निकल चुके हैं और हम लोग सबसे लास्ट निकले हैं। तो हम लोग को तो डर का माहौल और ज़्यादा हो गया, क्योंकि 2-3 मिनट और भूकंप आता तो हम लोगों का तो घर ही ढह के गिर जाता। और फिर हम लोग को डर के मारे पूरा सर दर्द होने लगा, मेरा और खुद का और सब लोगों का। और फिर हम लोगों ने न्यूज़ देखा तो ज़मीन के जो 5 किलोमीटर भूकंप आया था, तो उसके वजह से दिल्ली में सबसे ज़्यादा भूकंप का गड़गड़ाहट हुआ। और फिर इसके वजह से हम लोग सुबह सुबह उठ गए। के बारे सब्सक्राइब कर देना दोस्तों, बाय।